जैसा कि आप सभी दोस्तों को नमस्कार। और दोस्तों हमारे पास स्प्लेंडर BS6 मॉडल दोस्तों इसकी हम टाइमिंग चेन खोल के दिखाने वाले हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं हम मैग्नेट के नट खोल रहे हैं। तो हम मैग्नेट के दोस्तों ये बोल्ट आप देख रहे हैं, हीरो की स्प्लेंडर गाड़ी है और 8 नंबर की बोटी से हम इसके मैग्नेट के सारे नट बड़ी आसानी से खोल लेते हैं। और दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर कोई बोल्ट स्लिप हो तो उसकी चूड़ी बनवाने से ना चूके, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर भी जो पहले वाली जो स्प्लेंडर दोस्तों उसके अंदर मैग्नेट में ऑयल नहीं चलता था, लेकिन दोस्तों इस साइड में मैग्नेट में ऑयल चलता है। और टाइमिंग चेन बिल्कुल लूज़ पड़ी है इसकी, और टाइमिंग ऑयल मैग्नेट में भी चलता है। तो इससे क्या होता है दोस्तों, अगर आपकी एक भी बोल्ट स्लिप होता है दोस्तों, आपकी वहाँ से लीकेज जो है शुरू हो जाएगी। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें, अगर बोल्ट अगर स्लिप हो जाता है तो उसका ध्यान रखें कि आप जो है चूड़ी ज़रूर बनवा लें उसकी। जैसा कि हम सारे बोल्ट हमने खोल लिए और मैग्नेट हमने निकाल लिया। देखिए दोस्तों इस तरीके का मैग्नेट इसका निकल के आता है। ये देखिए इसके अंदर भी दोस्तों, इसके अंदर देख रहे हैं आप ऑयल चलता है इसके अंदर। पहले दोस्तों ऐसा क्या था, पहले इसमें ऑयल नहीं चलता था, लेकिन आज के टाइम में दोस्तों इसमें इंजन में थोड़ा चेंजेस किया गया है और ऑयल जो है इसमें मैग्नेट में भी चलना शुरू कर दिया है। फुल इंजेक्शन गाड़ी है दोस्तों। इसमें दोस्तों फ्यूल इंजेक्शन में दोस्तों एक बात है, आप बड़ी आसानी से जो है एवरेज जो है ले सकते हैं गाड़ी से। अगर आपकी गाड़ी एवरेज नहीं दे रही है दोस्तों, इसका इंजेक्टर जो है आप क्लीन करा सकते हैं और कोई दिक्कत परेशानी आपकी गाड़ी में हो सकती है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हो सकता आपकी गाड़ी एवरेज ना दे। इसमें दोस्तों बड़ी बेहतरीन जो है गाड़ी की एवरेज निकल के आती है। जिसकी हम मैग्नेट खोल लेते हैं। ये दोस्तों ये देखिए, और 17 की हमने गोटी हैंडल लिया है और इससे हम मैग्नेट खोल लेते हैं। और दोस्तों एवरेज जो निकल के आती है दोस्तों, बड़ी बेहतरीन एवरेज इसकी निकल के आती है। 50 से ऊपर की हंस के दोस्तों ये गाड़ी एवरेज देती है। बाकी बोलने वाले दोस्तों इसकी 70 भी एवरेज दोस्तों ले रहे हैं बंदे, ऐसी बात नहीं है। स्प्लेंडर में दोस्तों आज के टाइम में इस जो BS6 मॉडल है, वेरिएंट है, उसमें जो है बड़ी आसानी से 70 की एवरेज दोस्तों बंदे ले रहे हैं। तो जैसा कि हमने नट खोल लिया है, नट खोलने के बाद दोस्तों हम इसका कूलर लगा लेते हैं। और सुपर स्प्लेंडर के नाम से इसका मैग्नेट कूलर आता है और बड़ी आसानी से दोस्तों इसको खोल दिया जाता है। पहले इसको आगे जो है कूलर को टाइट करना है और उसके हिसाब से इसको टाइट करके इस तरीके से कुछ निकाल देना है। गाड़ी बड़ी दोस्तों बेहतरीन बनाई है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर एक कमी करी गई है दोस्तों, गाड़ी जो है बहुत हल्की कर दी गई है दोस्तों। थोड़ा सा आपसे दिक्कत हुई नहीं और गाड़ी जो है धुआं देना आपका शुरू कर देती है। जैसा कि दोस्तों यही गाड़ी देख रहे हैं आप, इसके दोस्तों इंजन में जो खास ऑयल नहीं निकला है। जितना ऑयल निकलना चाहिए उतना तो दोस्तों निकला ही नहीं है बिल्कुल भी। 200-300 ग्राम ऑयल निकला है और ऐसा आप दोस्तों पहली गाड़ी में देखने को नहीं मिल रहा है। ऐसा जो अब स्प्लेंडर जो नई वाली आ रही है इसमें बहुत गाड़ियों में देखने को मिल रहा है। और जैसा कि हमने देखिए, हम अगली गाड़ी भी इसकी खोल लेते हैं 8 की गोटी से बड़ी आसानी से। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि दोस्तों ये 8 की गोटी से अगली गाड़ी भी खुल चुकी है। अब दोस्तों इसके नॉक प्लास से इसका जो है लॉक निकाल लेंगे। जो सेल्फ की चेन होती है उसका लॉक हमने निकाल लिया है। ये दोस्तों हमने पूरा निकाल लिया है। अभी निकालने के बाद दोस्तों इस तरीके से दिखता है। ये देखिए, अब दोस्तों इसकी टाइमिंग चेन निकाल लेते हैं पूरी। ये देखिए कुछ इस तरीके से बड़ी आसानी से ये आ जाती है। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से बनावट दी गई है इसकी। और जैसा कि टाइमिंग चेन हम इसकी निकाल लेते हैं। और टाइमिंग चेन निकालने से पहले दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिए, बीच में ये जो 10 नंबर का नट है इसके अंदर एक रूलर भी होता है टाइमिंग चेन का, जो कि निकालना ज़रूरी है, वरना टाइमिंग चेन आपकी नहीं निकलेगी। और जब भी टाइमिंग चेन डालें दोस्तों सारे रूलर जो है आप चेंज कर दें। इस चीज़ का खास ध्यान रखें। रूलर चेंज करने से दोस्तों आवाज़ जो है बिल्कुल आपकी गाड़ी की स्मूथ हो जाएगी। और रूलर जो है हर टाइमिंग चेन पे आपको चेंज करने पड़ेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से निकलता है इसका कुछ। तो इस चीज़ का दोस्तों खास ध्यान रखें। और जो भी स्प्लेंडर दोस्तों आप ले रहे हैं उसका अगर आप टाइम पे सर्विस नहीं कराते हैं दोस्तों, आपकी गाड़ी जो है बहुत दिक्कत देने वाली है। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें कि आप जो है टाइम पे अपनी गाड़ी की सर्विस कराएं, अगर आपको गाड़ी आगे बढ़िया तरीके से चलानी है तो जैसा कि हमने दोस्तों ये देखिए टाइमिंग चेन आप देख रहे हैं, टाइमिंग चेन हम इसकी निकालने जा रहे हैं।
और जैसे कि हमने टाइमिंग चेन निकाल लिया, तब दोस्तों इसको पेट्रोल से पूरा साफ़ करके इसको फिटिंग कर देंगे। तो दोस्तों हमारी जो वीडियो थी दोस्तों यहीं तक थी, और ऐसी वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और अगर आपको उसकी फुल वीडियो चाहिए तो दोस्तों वो भी बताइए, मैं जल्द से जल्द इसका लाने की कोशिश करूँगा। और धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही हमारे साथ प्यार बनाए रखें।